दिल क्यों खराब होते हैं? इमाम हसन बसरी रहमहुल्लाह फरमाते हैं 6 कामों की वजह से दिल खराब हो जाते हैं। 1, गुनाह करते हैं उस उम्मीद पर कि बाद में तौबा कर लेंगे। 2, इल्म हासिल करते हैं मगर उस पर अमल नहीं करते। 3, अगर अमल करते हैं तो इखलास के बगैर करते हैं। 4, अल्लाह का रिज़्क खाते हैं मगर शुक्र अदा नहीं करते। अल्लाह की तकसीम पर नाराज होते हैं यानी कनात नहीं करते। 6, मुर्दों को दफन करते हैं मगर उनसे इबरत हासिल नहीं करते।